डायलॉग बजाने वालों, मेरी प्रथम चेतावनी सुनो। जो हमारे साथ हैं वो सबके बाप हैं। बेटवा, हम तो हर पापा यही पापा। बोला पापा, बोला पापा, ए पापा। होना चाहिए बेटवा, जहिया से रास्ता नापा। बहुत भजाया। हम हैं बाबा डीजे, वाइब्रेशन किंग, सरदिलपुर, सम्मनपुर बाजार, अंबेडकर नगर वाले। लोग हमें प्यार से बाबा डीजे वाइब्रेशन किंग कहते हैं। 1, 2, 3, come on! बेटा, हम देश के बादशाह हैं। हम घमासान भी करते हैं और जीत हार का इंसाफ भी करते हैं। और तेरे जैसे डीजे वाले रोज मेरा जूता भी साफ करते हैं। तेरी औकात मेरे सामने जूता पॉलिश करने वाले की है। जा, निकल ले, निकल ले। पतली कमर है तेरी, इसे लचका कर दे। अरे पतली कमर है तेरी, इसे लचका कर दे। और हमरे डीजे की आवाज पर ठुमका लगा कर दे। बेटा, फट जाएगा तेरा स्पीकर। जरा अपना वॉल्यूम बढ़ा कर दे, बढ़ा कर दे। गाँव ससुरा, हम हैं बाबा डीजे वाइब्रेशन किंग, सरदिलपुर, सम्मनपुर बाजार, अंबेडकर नगर वाले। लोग हमें प्यार से बाबा डीजे वाइब्रेशन किंग कहते हैं। ऑपरेटर दिनेश भाई बजाएंगे। 1, 2, 3, come on! सारे मांग मांग के लैया यह तब तना उछारा चाहा। सुन, अरे मंगनी के देवा पे इतना गुमान, अरे इतना गुमान। जब आपन बजौब्या तो कितना गुमान मंगता हवा। डीजे बंद करा, डीजे बंद करा बेटवा, सुना गारी। डीजे बंद करा। गाँव ससुरा, हम हैं बाबा डीजे वाइब्रेशन किंग, सरदिलपुर, सम्मनपुर बाजार, अंबेडकर नगर वाले। लोग हमें प्यार से बाबा डीजे वाइब्रेशन किंग कहते हैं। 1, 2, 3, come on!